दोस्तों, आज हम आपको दुनिया भर के कुछ ऐसे झरनों के बारे में बताने जा रहे हैं जो अपने अनोखेपन की वजह से लोगों को पसंद आते हैं। इनमें से किसी से आग निकलने का आभास होता है तो किसी से खून। कोई हजारों फीट की ऊंचाई से गिरता है तो कोई समुद्र के अंदर। तो चलिए शुरू करते हैं। हॉर्सटेल फॉल, कैलिफोर्निया। यह झरना 1560 फीट ऊंचे कैप्टन माउंटेन से गिरता है। विंटर और स्प्रिंग सीजन में इसका बहाव तेज हो जाता है। फरवरी के आखिरी 2 हफ्ते में यह झरना रंग बदल लेता है। यह हॉर्सटेल फॉल से फायर फॉल में बदल जाता है। जैसे ही रात होती है यह झरना लाल रंग का हो जाता है। इसको देखकर ऐसा लगता है जैसे इससे आग की लपटें निकल रही है। कैमरन फॉल, कनाडा। कैमरन फॉल कनाडा के एल्बर्टा में है। अगर आप जून में इस झरने को देखने जाते हैं तो यह पिंक कलर में मिलेगा। इसकी वजह एक विशेष प्रकार का पदार्थ एग्रीलाइट है जो पानी में मिल जाता है। ऐसे में जब सूरज की रोशनी इस पर पड़ती है तो यह पिंक रंग का दिखाई देता है। ब्लड फॉल, एंटार्क्टिका। एंटार्क्टिका की ड्राई वैली में यह 5 स्टोरी बिल्डिंग जितना बड़ा रेड वाटरफॉल है, जिसे देखकर लगता है मानो इससे खून बह रहा है। दरअसल इस फॉल के पानी के लाल होने की वजह ऑक्सीजन, आइस और आयरन का केमिकल रिएक्शन है। इसे ब्लड फॉल के नाम से भी जाना जाता है। पामुक्कले वाटरफॉल, तुर्की। तुर्की में पामुक्कले का मतलब रुई का महल होता है। यह तुर्की के साउथ वेस्ट में स्थित है। 1970 में इसे यूनेस्को ने वर्ल्ड हेरिटेज साइट पर जगह दी थी। यह झरना 8860 फीट लंबा, 1970 फीट चौड़ा और 525 फीट ऊंचा है। यह कार्बोनेट मिनरल के कारण बनने वाली टेरेस के कारण फेमस है। इसमें चट्टानों के ऊपर एक टेरेस बन जाती है। अपने औषधीय गुणों और गर्म पानी की वजह से यह जगह सदियों से बाथिंग स्पॉट के रूप से प्रसिद्ध है। डेविल्स कैटल फॉल, ग्रैंड मैरिस। यह झरना लेक सुपीरियर झील के उत्तरी किनारे पर स्थित है। यह वाटरफॉल एक तरफ से नदी में गिरती है तो दूसरी तरफ यह पहाड़ के अंदर चला जाता है। किसी को नहीं पता यह पानी कहाँ जाता है। रिसर्च इसका पता लगाने में लगे हैं, लेकिन आज तक इसका पता नहीं चल पाया है। रूबी फॉल्स, टेनेसी। यह वाटरफॉल अमेरिका का सबसे गहरा वाटरफॉल माना जाता है। हर साल यहाँ 4 लाख से अधिक विजिटर्स आते हैं। यह सुरंग की तरह दिखाई देता है। इस 145 फीट के वाटरफॉल का नाम रूबी लैम्पर्ट इसकी खोज करने वाली महिला के नाम पर पड़ा है। इसके पानी में अधिक मात्रा में मैग्नीशियम पाया जाता है। फॉग वाटरफॉल, आइसलैंड। फॉग वाटरफॉल चट्टानों के बीच से बहता है। इसकी फोटोज 2015 में आइस कैलेंडर के लिए ली गई थी। इन फोटोज में इस झरने के चारों ओर फॉग नजर आ रहा है। ऐसा माना जाता है कि ऐसा फॉग का बनना टेम्परेचर इन्वर्जन के कारण होता है। हॉरिजॉन्टल फॉल्स, वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया। दुनिया में सिर्फ 2 हॉरिजॉन्टल फॉल्स हैं। दोनों ही वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया में स्थित है। पहाड़ों के बीच इस वाटरफॉल में पानी हवा के तेज बहाव से आगे बढ़ती है। इससे वाटरफॉल की हाइट 5 मीटर बढ़ जाती है। बिगार वाटरफॉल, रोमानिया। रोमानिया में स्थित इस झरने का कोई विशेष फ्लो या साइज नहीं है, लेकिन इसका शेप और लोकेशन अनोखा है। यह चट्टान और दलदल से घिरा हुआ है। झरना भूमध्य रेखा और उत्तरी ध्रुव के बीच 45 समानांतर में स्थित है। यह दुनिया के सबसे अनूठे झरनों में से एक है। अंडर वाटर वाटरफॉल, मॉरिशस। पानी के अंदर झरना होना संभव नहीं है, लेकिन मॉरिशस के तट के निकट हिंद महासागर में ऐसा वाटरफॉल होने का एहसास होता है। यह बालू और गाद की वजह से होता है। यह झरना काफी गहराई में नजर आता है। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा? पसंद आया तो लाइक करें और नीचे दिया गया लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब जरूर करें।